बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे भाइयों और दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज मेरी वीडियो का टॉपिक है, जब आप गाड़ी सर्विस कर रहे हों तो इंजन को पानी लग जाए तो उसको कैसे स्टार्ट करेंगे। आज मेरा टॉपिक ये है। जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल के बटन को लाजमी प्रेस करना है ताकि हर नई वीडियो आपको मिलती रहे। दोस्तों, वीडियो का एंड तक देखना है ताकि आपको फ़ायदा हो सके। चलें दोस्तों, सबसे पहले किस चीज़ से शुरू करेंगे। ज़रा सल्फ लगाओ। बस देखें, गाड़ी दोस्तों स्टार्ट नहीं हो रही, तो इसके लिए सबसे पहले हम इसकी वायर उतारेंगे एक एक। इसको चेक करेंगे। इसमें पानी चला गया है, इसमें भी पानी है। ये देखें, ये आपको नज़र आ रहा है, इसमें भी पानी है। इससे पीछे मैंने एक वीडियो बनाई थी। जब आपकी गाड़ी को पानी लग जाता है तो आपने क्या करना है। ये तारें इसकी ओपन है, ये देखें। जब भी आप सर्विस करते हैं तो पानी इसमें अंदर चला जाता है, ये देखें। तो आपने पूरी वीडियो में इस पर बनाई है। अगर आपकी गाड़ी को पानी लग जाता है तो उसको आपने क्या करना है। तो जिस गाड़ी को अगर पानी लग जाए तो उसको कैसे स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले इसका ये खोलेंगे, डिस्ट्रीब्यूटर को खोलेंगे। उसके बाद वायर को इसको हवा लगाएंगे या इसको गर्म करेंगे। उसके बाद अगर स्टार्ट ना हुई तो फिर इसके प्लग खोलेंगे। बाज़ गाड़ियों के क्लिप लगे होते हैं, बाज़ गाड़ी के 8 नंबर के स्क्रू लगे हुए हैं। ये देखें, इसमें भी पानी अंदर चला गया है। इसका रिंग जो ये लगा हुआ है, इसका रिंग ठीक नहीं है, ये टूटा हुआ है रिंग। ये देखें, जिसकी वजह से ये पानी अंदर चला गया है। आपने जब भी गाड़ी सर्विस करानी हो तो इसका रिंग सही रखना है और प्लगों की तारों के ऊपर आपने मुकम्मल टैप करनी है। ये मैंने इस पर पूरी वीडियो बनाई है। तो चलें दोस्तों, इसको अभी साफ़ करके इसको गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। आपने इस कैप को सही साफ़ करना है, एक एक वायर को निकाल के साफ़ करना है। उसके बाद भी अगर स्टार्टिंग ना दे तो गाड़ी के आपने प्लग खोलने हैं। चारों प्लग खोल के आप साफ़ करेंगे, आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। चलें दोस्तों, पहले वायर को खुशक करते हैं। इसके तारों का मुंह खुला हो, आपने इस पर टैप करनी है। सारी तारों में आप हवा से भी इसको खुशक कर सकते हैं। अगर आपके पास हवा अवेलेबल नहीं है तो आप इनको तीली की मदद से हल्की हल्की आग लगा के खुशक कर सकते हैं। वो भी चीज़ नहीं है तो आप तार के धूप में रख दें। उसके बाद आपने कैप को अच्छी तरह साफ़ करना है। अगर आप कहते हैं आपकी गाड़ी को पानी न लगे तो आपने ये वायर, जो प्लगों की वायर हैं, इनको मुकम्मल टैप करनी है। गाड़ी में रिंग सही रखना है। इस पर मैंने पूरी डिटेल से वीडियो बनाई है, वो आप चेक कर लें, उस वीडियो को देख लें। गाड़ी को अगर पानी लग जाए तो उस पर पूरी मैंने डिटेल से वीडियो बनाई है, पानी किस वजह से लगता है। उसके बाद आपने ये खुशक करने के बाद
अगर ये चीज़ें खुशक करने के बाद भी आपकी गाड़ी स्टार्टिंग ना दे तो आप इसके बाद इसके प्लग लाजमी खोलने हैं। प्लग खोलेंगे तब जाके गाड़ी स्टार्ट होगी। जब भी आपने पहले तारें गाड़ी की प्लग वायर उतारनी है तो पहले आपने तसल्ली से एक एक तो उतार दें। तो अगर आपको तारें भूल गए हैं तो इसके फायरिंग आर्डर हैं 13 42 1 3 4 2। सबसे पहले एक ये आएगा इसका 1 3 4 2, ये फायरिंग आर्डर हैं इसके। तो आप इसकी मदद से भी तारें सही कर सकते हैं। गाड़ी को ज़रा सलफ लगाओ। ये करने के बाद हम गाड़ी को अब सलफ लगाएंगे। सलफ लगाओ। देखें दोस्तों गाड़ी स्टार्ट हो गई है। इस तरह मैं अच्छी अच्छी वीडियो आपकी खिदमत में पेश करता रहूँगा। अगर गाड़ी स्टार्ट ना हो तो इसके बाद आपने इसके प्लग लाजमी खोलने हैं। प्लग खोलने के बाद आपने उनको ज़रा साफ़ करना है। उसके बाद इंशाल्लाह गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। तो जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें। तो साथ कमेंट में बताना है कि आपको वीडियो कैसी लगी। इस तरह अच्छी मैं वीडियो आपकी खिदमत में पेश करता रहूँगा। अगली वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।